आपका फ्रिज भी दीवार के बहुत पास रखा है? अगर रखा है तो सतर्क हो जाइए, क्योंकि पंजाब के जालंधर में रहने वाले 6 लोगों की फ्रिज के कंप्रेसर के फट जाने से मौत हो गई। फ्रिज के कंप्रेसर के फटने का मुख्य कारण होता है फ्रिज को दीवार के बहुत पास रखना। आपको दीवार से कम 6 से 7 इंच की दूरी पर अपने फ्रिज को रखना है, जिससे उसकी एयर पास होती रहे। और अगर फ्रिज के पीछे लगे हुए कंप्रेसर से अगर आपकी बहुत ज्यादा आवाज आ रही है तो उस फ्रिज को तुरंत बंद कर दें और उसकी तुरंत सर्विसिंग करा दें। और हाँ, अगर आपके फ्रिज से पानी भी निकल रहा है तो भी उसे बंद कर दें, क्योंकि पानी में फ्रिज के करंट फैलने से एक छोटे बच्चे की भी मौत हो गई थी। यह जानकारी हर अपने तक पहुंचाए ताकि वो सावधान रहें और ऐसे हादसों से बचे रहें।